YouTube an informative channel. على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم درود شریف پڑھ لیجیے. پچھلی نشست میں ایک حدیث پاک کا مفہوم آپ کی خدمت میں عرض کیا گیا. حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ اس کے راوی ہیں. وہ فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں ایک لشکر کا تذکرہ ہوا جس نے کم وقت میں بہت بڑی فتح حاصل کی اور بہت ساری غنیمت اسے ملی. تو حاضرین میں سے کسی شخص نے عرض کیا کہ حضور اتنی بڑی فتح اور اتنا سارا مال غنیمت اور سب اتنا جلدی, ہم نے آج تک ایسا نہیں سنا. تو سرکار اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس سے بھی کم وقت میں اس سے بڑی فتح کے ثمرات اور اس سے زیادہ مال غنیمت کے اثرات, کیا میں تمہیں نہ بتاؤں کہ وہ بھی مل سکتے ہیں؟ تو حاضرین نے بڑے ادب سے اور بڑے شوق سے عرض کیا کہ حضور ضرور فرمائیے. ارشاد فرمایا کہ وہ شخص کے جو اپنے گھر میں وضو کرے اور بہت ہی احسن طریقے سے وضو کرے, پھر وہ مسجد میں جائے اور وہاں جا کر فجر کی نماز ادا کرے, فجر کی نماز ادا کر کے اشراق تک اللہ تعالیٰ کی یاد میں مشغول رہے اور پھر اشراق کی نماز پڑھ کے گھر لوٹے, تو یہ شخص اس لشکر سے زیادہ جلدی فتح اور غنیمت کے ثمرات سے پانے والا شخص ہے. اس سے زیادہ مال غنیمت, اس سے زیادہ فتح کا جو نفع اور ثمر ہو سکتا ہے, یہ شخص پانے والا ہے. یہ حدیث پاک پچھلی نشست میں آپ کی خدمت میں بیان کی گئی. اس حدیث پاک میں ایک بابرکت مرحلہ ہے کہ جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ وضو کرے اور بہت ہی احسن طریقے سے, بہت ہی اچھے طریقے سے وضو کرے. وضو کیا ہے, اس کے فرائض کیا ہیں, اس کی سنتیں کیا ہیں, آداب کیا ہیں, اجزائے ترکیبی کیا ہیں, اس کے ثمرات و اثرات کیا ہیں, انشاءاللہ مختلف مواقع میں آپ کی خدمت میں عرض کیا جائے گا. آج کی نشست میں آپ کی خدمت میں جو بات عرض کرنی ہے وہ یہ ہے کہ پاکی حاصل کرنے کے طریقے کو وضو کرنا کہتے ہیں, اور وضو کی اہمیت مختلف زاویوں سے احادیث مبارکہ میں بیان کی گئی. ایک حدیث شریف میں جہاں پاکی کا تذکرہ ہوا, اہل علم نے اس کا یہ مفہوم بیان کیا کہ وضو کرنا آدھا ایمان ہے. آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ پاکی حاصل کرنے کے عمل کو وضو کہتے ہیں. اس حوالے سے کچھ ضروری گزارشات ہیں. اللہ تعالیٰ کہنے سننے میں اخلاص نصیب فرمائیں. آپ توجہ رکھیے. ناپاکی دو طرح کی ہوتی ہے,
एक नापाकी को छोटी नापाकी कहा जाता है और एक नापाकी को बड़ी नापाकी कहा जाता है। छोटी नापाकी को दूर करने के तरीके को वुजू कहते हैं और बड़ी नापाकी के दूर करने के तरीके को गुस्ल कहते हैं। यहाँ पे एक बात और भी जहन में रखिए कि जिस तरह जिस्म का पाक करना ज़रूरी है, इसी तरह बातिन का पाक करना भी ज़रूरी है। लेकिन अहम तरीन बात यह है कि बातिन का पाक करना मुनहसिर है जाहिर के पाक करने पर। लोग मुख्तलिफ इंतहाओं के शिकार हो जाते हैं, शैतान के दाम में, शैतान के जाल में आ जाते हैं। बहुत से लोग बातिन के पाक करने के मौजू को इस तरह से इख्तियार करते हैं कि ज़ाहिरी पाकी को यानी शरीयत मुतहरा को भूल जाते हैं। कहते हैं बस जी तसव्वुफ ही सब कुछ है। तसव्वुफ बग़ैर शरीयत के जहालत है और किसी काम नहीं आएगी। इसलिए कि तसव्वुफ हो, तरीक़त हो या शरीयत, वही मोतबर है जो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मंशा के मुताबिक हो। उसके बग़ैर कोई तरीक़ा चाहे कितने ही इखलास से क्यों ना किया जाए, कितनी अच्छी नीयत से क्यों ना किया जाए। एक आदमी कुरान पे हाथ रख कर ये कहता है कि मैं ज़ोहर के चार फ़र्ज बजाय चार के छः इसलिए पढ़ना चाह रहा हूँ कि उसमें क़िरात बढ़ जाएगी, रुकू बढ़ जाएंगे, सजदे बढ़ जाएंगे, इनका सवाब मुझे इजाफी तौर पर मिल जाएगा। और वह हल्फिया कहता है कि मेरी नीयत अच्छी है। अगर 100% कोई सच्चाई के जांचने का मैयार और उस पर वो सही साबित हो तो तब भी उसका वो अमल सरासर गलत और बेअसर और बेसमर होगा। बात सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अतहर से शुरू होकर सरकार की ज़ात पे मुकम्मल होती है। ये दो और दो चार वाला कुल्लिया है। बहुत से लोग बड़ी ढिठाई के साथ कहते हैं कि नमाज ज़ाहिदा मेहराब व मिंबर, नमाज आशिका नबी नबी या नबी, ये ज़ल्लू व अज़ल्लू, खुद भी गुमराह हुए, लोगों को भी गुमराह किया, सिवाय गुमराही के और कुछ नहीं है। अगर नमाज किसी को माफ़ होती तो वह सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात बाबरकत को माफ़ होती, इसलिए कि नमाज का मकसद अल्लाह को राज़ी करना है और जितना अल्लाह ताला को सरकार ने राज़ी किया है इतना कोई कर नहीं सकता। और सरकार अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात बाबरकत पर आखिर तक नमाजें न सिर्फ ये के फ़र्ज़ रहीं बल्कि एक अरसा आप पर बजाय पाँच के छः नमाजें फ़र्ज़ रहीं। तहज्जुद की नमाज भी आप पर फ़र्ज़ थी, फिर अल्लाह ताला की मशीयत में उस फ़र्ज़ को साकित कर दिया गया। खैर, इसी तरह दूसरी इंतहा यह है कि बाज़ लोग तसव्वुफ़ और रूहानियत से बेजार होते हैं और वो कहते हैं ये क्या है, ये ऊंची आवाज़ से जिक्र करना, खानकाहें वगैरह वगैरह, तो इसका कुछ भी हासिल नहीं है। और दलील देते हैं कि क्या अहद मुबारक में था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में तसव्वुफ़ का सिलसिला था, कहाँ से साबित है वगैरह वगैरह। अगर बात साबित करने कि चल निकली तो मोहतरम आप भी कुछ साबित नहीं कर सकेंगे जी। बहुत मुश्किल हो जाएगा आपके लिए। रही बात के सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में तसव्वुफ था या नहीं, तो बड़े अदब से अर्ज़ है कि तसव्वुफ का आगाज़ ही सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात बाबरकत से हुआ। हमारी माजी करीब के एक बहुत बड़े बुज़ुर्ग शेखुल हदीस हज़रत मौलाना मोहम्मद ज़करिया साहब नवरल्लाहु मरकदहु, कमाल खुशकिस्मत हैं, कमाल मुकद्दर पाया है। क़ुरान करीम के बाद इस पूरी कायनात में जो सबसे ज़्यादा पढ़ी जाती है वो उनकी किताब है और 24 घंटे वो उनके लिए हुसूल सवाब का ज़रिया है। जिन लोगों को इख्तलाफ है शायद वह सुबहान अल्लाह नहीं कह रहे, लेकिन बहरहाल ये हकीकत है। तो
उनके पास एक बड़े आलिम और खतीब आए और आकर कहने लगे, मैं सफर में जा रहा हूं, कल आऊंगा मैं, तो मेरा छोटा सा सवाल है कि ये तसव्वुफ की हकीकत क्या है शरीयत एतबार से, आप इसका जवाब सोच रखिए, कल मैं आऊंगा, कल मुझे बताइएगा। वो जाने लगे, हजरत ने फरमाया, हुजूर ठहरिए, सुनते जाइए। फरमाए कि तसव्वुफ का आगाज इन्नमल आमालु बिन्नियात है और तसव्वुफ की तकमील अंतअबुदल्लाह का अन्नका तरा है। अब आप सोचिएगा जी, बुखारी शरीफ की सबसे पहली हदीस पाक जिसके रावी हजरत सैयदना फारूक आजम रजी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि मैंने सुना इस हाल में कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिंबर पे जलवा अफरोज थे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बात इरशाद फरमाई वो यही थी कि तमाम के तमाम आमाल की बुनियाद नियतों पर है। और दूसरी हदीस पाक जिसका हजरत ने हवाला दिया वो ये है कि वो जो हदीस जिब्रील एक मुफस्सल हदीस पाक है, उसका एक हिस्सा है कि हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम इंसानी शक्ल में बारगाह अक़दस में हाजिर हुए और हाजिर होने के बाद बड़े अदब से मुख्तलिफ मौजूआत पे कुछ सवालात किए। उसमें भी हजरत फारूक आजम रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि हम बड़े हैरान हुए, एक शख्स है जो अजनबी है, लेकिन हैरत की बात यह है कि अजनबी शख्स तो बाहर से आता है तो उस शख्स पे सफ़र के कोई आसार ही नहीं है, इंतहाई उजले सफ़ेद कपड़े पहने हुए, लगता है कि मकामी है, और अजीब मकामी है कि हम उसको पहचानते नहीं जी। तो और अजीब शख्स है, खुद ही सवाल करता है और फिर खुद ही जवाब देता है जी। तो खैर हम बड़े हैरान हुए, तो उस शख्स ने बहुत से सवालात किए, मजलिस मुकम्मल हुई, तो उसके जाने के बाद सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये जिब्रील थे जो तुम्हें तुम्हारा दीन सिखाने आए थे। तो उसमें बहुत सारे सवालात किए, एक सवाल ये था कि मल एहसान या रसूल अल्लाह, हुजूर नेकी किसे कहते हैं? भाई तवज्जो के साथ तशरीफ रखें। पूछा कि नेकी किसे कहते हैं, तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसका बड़ा जामे इरशाद फरमाया कि नेकी इसको कहते हैं कि अंतअबुदल्लाह का अन्ना का तरा, कि तुम अल्लाह की इबादत ऐसे करो गोया कि तुम अपने रब को देख रहे हो। इस हवाले से इंशाल्लाह बाकी तफसीलात अपने मौके पर अर्ज की जाएंगी। एक अहम बात यहाँ पर अर्ज कर दूँ कि एक अल्लाह वाले अपने मुरीदीन को अल्लाह अल्लाह सिखाया करते थे और इखलास का दर्स दिया करते थे, तो जो उनके मुरीदीन में से एक मुरीद थे जो वाक़ेतन अल्लाह अल्लाह सीखना चाहते थे, अपनी इस्लाह करना चाहते थे, रूहानी चौधरी नहीं बनना चाहते थे, तो उन्होंने कुछ अरसे बाद दर्स किया कि हज़रत मैं बड़ा खुश हूँ, अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ और आपका शुक्र गुज़ार हूँ कि अब सूरत हाल यह है कि जब मैं नमाज की नियत बांधता हूँ तो अल्लाह अकबर से लेकर सलाम फेरने तक मुसलसल मेरी ये यकीनी कैफियत होती है कि मैं अल्लाह को देख रहा हूँ। हजरत ने फरमाया बहुत मुबारक हो, बहुत मुबारक हो, बहुत मुबारक हो, बड़ी खुशी की बात है, लेकिन बेटे अभी मंजिल को नहीं पहुँचे। तो वो साहब बड़े हैरान हुए कि क्यों नहीं पहुँचा। फरमाया बेटे हदीस पाक के अल्फाज में गौर करो, अंताबुदा के अल्फाज हैं, अंतुसल्लिया के अल्फाज नहीं। ये नहीं फरमाया कि तुम नमाज पढ़ो इस हाल में, बल्कि अंताबुदा कि तुम अल्लाह की बंदगी करो। ताबुदा आब्द से है और आब्द कहते हैं उस मुलाजिम को जो 24 घंटे का मुलाजिम हो। मुलाजिम और गुलाम में फर्क होता है। मुलाजिम उसे कहते हैं कि जो जुज वक्ती मुलाजिम होता है और किसी खास काम के लिए होता है। मसलन कपड़े की दुकान पर आपने सेलमैन को रखा तो उससे तय हुआ कि सुबह 8 से शाम 8 बजे तक आप हमारे पास काम करेंगे, और आपका काम यह होगा कि आप थान खोल खोल के दिखाएंगे, बाद में उनको लपेटेंगे वगैरह वगैरह, आपको ये तनख्वाह दी जाएगी। आप उससे बाद में कहें जी बल्ब ठीक करो, तो बड़ी माजरत से वो कहेगा कि हुजूर मुझे इनकार नहीं, लेकिन मेरा आपका माहदा ये हुआ था कि मुझे सिर्फ यही काम करना है।
और 8 बजे के बाद उसको रुकने का कहेंगे, वो कहेंगे नहीं, मेरा आपके ये तय हुआ था कि रात 8 बजे तक मैं आपके पास रहूंगा। जबकि गुलाम उसको कहते हैं कि जो 24 घंटे आपका मुलाजिम और आपके अहकामात का पाबंद हो और आप उसको हर काम का कह सकें और वो हर काम को बजा लाने की कोशिश करें, उसको गुलाम कहते हैं। तो हजरत ने फरमाया कि इसमें अल्लाह पाक ने फरमाया कि तुम, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम अल्लाह की बंदगी ऐसे करो कि तुम्हारा यकीन इतना कामिल हो कि तुम्हें इस बात का इत्मीनान हो कि तुम्हारा रब तुम्हें देख रहा है। मतलब यह है कि जब गुलाम है तो वो 24 घंटे का गुलाम है, तो 24 घंटे ये एहसास यकीन को पहुंच चुका हो कि मेरा रब मुझे देख रहा है, और जब ये कैफियत होगी तो फिर 7 पर्दों में भी इंसान गुनाह से अपने आप को रोकने की कोशिश करेगा, और जब ये कैफियत होगी तो फिर किसी पे जुल्म करने से बाज रहेगा कि मेरा मालिक और मेरा आका मुझे देख रहा है। आप समझ रहे हैं? तो बहरहाल हमारी महरूमी यह है कि हम इन दोनों में से किसी को हासिल नहीं कर सके। अल्लाह ताला अपने करम से नसीब फरमाए। तो ये जो रूहानी पाकीजगी है इसका इन्हिसार जाहिरी पाकीजगी पर है। मैं ये बात अर्ज कर रहा था कि इल्म से नस्बत रखने वाले बाज़ लोग दूसरी इंतहा का शिकार हैं कि तसव्वुफ कहाँ से साबित है। इसका बहुत ही आसान जवाब है कि किसी शख्स ने नमाज सीखनी हो तो उसको बहुत कई दिन लग जाते हैं, अगर उसको अरबी नहीं आती तो कई महीने और साल भी लग जाते हैं। मुख्तलिफ उसके अहकामात हैं, नमाज सीखेगा तो नमाज से पहले वज़ू का तरीक़ा है, गुसल का तरीक़ा है, वगैरह वगैरह। खैर, नमाज क्या है? तकबीर तहरीमा है, फिर सना पढ़नी है, फिर सूरह फातिहा पढ़नी है, फिर सूरत पढ़नी है, क़याम है, फिर रुकू है, रुकू में तस्बीह पढ़नी है, फिर क़ौमा है, उसमें समी अल्लाहु लिमन हमीदा रब्बना लकल हम्द कहना है, फिर सजदे हैं, इसी तरतीब पे फिर 2 या 4 रकातें जितनी भी हैं, फिर आखिर में तशहुद है, क़ादा है, उसमें तशहुद पढ़ना है, दुरूद शरीफ पढ़ना है, सलाम फेरना है। ऐसे ही है, आपकी तवज्जो होगी तो बात समझ में आएगी। तो जाहिर है कि नमाज कुछ चीज़ों के पढ़ने, कुछ अफ़ाल के अदा करने का नाम है। ये सब के सब वो अफ़ाल व आमाल हैं जो सरकार अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद फरमाए, खुद किए, ठीक है, और ये बग़ैर सीखे नहीं आते। ऐसे ही है, इनके सीखने के लिए मेहनत दरकार होती है, इनके सीखने के लिए किसी जानने वाले से इस्तिफादा ज़रूरी होता है, उनसे सीखना ज़रूरी होता है, वगैरह वगैरह, फिर अमली तौर पे करके दिखाना होता है। मैं फिर अर्ज़ करता हूँ कि आपकी तवज्जो चाहिए। पता चल गया कि क़याम करना है, क़िरात करनी है, रुकू करना है, सजदा करना है, ठीक है। क़याम में सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये पढ़ा करते थे, ये पढ़ा करते थे, रुकू में ये पढ़ते थे, वगैरह वगैरह। ये 6 माह या साल या 2 साल नमाज सीखने में आपने लगा दिए सिर्फ इस हवाले से कि क़याम में सरकार क्या पढ़ते थे, रुकू में क्या करते थे, सजदे में क्या पढ़ते थे। ऐसे ही है, इधर कभी भी तवज्जो नहीं गई कि रुकू में जब पढ़ते थे तो कल्ब की कैफियत क्या होती थी। नहीं समझे मेरी बात? भाई, कल्ब की कैफियत तो जरूरी है। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कोई भी अमल नियत के बगैर मोतबर ही नहीं, और नमाज तो सैयदुल आमाल है, अफजलुल आमाल है, आमाल में सबसे मोहतरम और मुकर्रम और ऊंचा अमल वो नमाज है। इतना बड़ा अमल है कि हदीस शरीफ में कि कुफर और इस्लाम के माबैन जो फ़र्क है वो नमाज है। इतना बड़ा अमल है, और इतना बड़ा अमल है कि किसी सूरत में ये माफ़ नहीं है। तो इतना बड़ा अमल हो और उसके अंदर दिल की कैफियत हो ही नहीं, ये कैसे मुमकिन है? आप समझ रहे हैं? तो दिल की कैफियत उस वक्त सरकार की क्या थी, इस कैफियत को जानने, सीखने, समझने और अपने अंदर बिठाने के मौजू को तसव्वुफ कहा जाता है। समझ रहे हैं आप? आपको नहीं मालूम कि अगर ये नहीं हुआ तो इसी नमाजी को औंधे मुंह घसीट के जहन्नम में डाला जाएगा?
आपको नहीं मालूम कि अगर ये नियत दुरुस्त ना हुई तो यही नमाज मैले कपड़े की तरह लपेट के मुंह पे मार दी जाएगी। आप समझ रहे हैं ना, ये सारी की सारी बातें हदीस मुबारक में। आपको नहीं मालूम कि अगर ये चीज नहीं है और इससे मुनसलिक आदाब नहीं है तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बावजूद आमाल और हरकत और अफाल की अदायगी के फरमाया कि कुम फसल्ली फइन्नक लम तुसल्ली। तो हुजूर बड़े अदब से गुजारिश है कि आपके तसव्वुर का नाम दीन नहीं है, आपकी तशरीह का नाम दीन नहीं है। दीन वही है जो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया, अमल में इख्तियार फरमाया, सहाबा ने उसको लिया और बड़ी दयानत के साथ अगली नस्ल को मुंतकिल किया, और ये सिलसिला तो ज़हब क़यामत तक जारी रहेगा।